Hello students, welcome to the class. This lectures are specially designed for class 11th students. Okay, you can take the benefit of these lectures, series of lectures which you can see in my channel, Physics Classes by Pankaj Sir, right? And here we'll begin our working from the first unit. What is the first unit? Units and measurements. And in this first unit, the very first topic is what? Dimensional analysis. The first topic is what? Dimensional analysis. And this is a very, very important topic. Why? Because from this topic, you'll get questions in your JE exams and in your NEET exams. And it is a very, very important topic. So be careful about the topic, right? Now, we'll begin this topic from a very important basic thing, that is what? Physical quantities. And in your 9th standard, you might have studied about this thing, what? Physical quantities. What are physical quantities? Kya hoti hain physical quantities? Kaise aap kisi physical quantity ko batayenge? Simple job. Physical quantities are those quantities which are required to describe a phenomena and which can be measured. Aise quantities jinhe kisi phenomena ko samjhane ke liye uski zarurat, uski madad li jaye aur us quantity ko measure kiya ja sake. Jaise aap agar apni रूम में बैठे हुए हैं और फैन अगर रोटेट कर रहा है तो फैन के रोटेशन को समझाने के लिए आपको फ्रीक्वेंसी डिफाइन करना पड़ेगा और उस फ्रीक्वेंसी को आप मेजर कर सकते हैं 5 revolution per second या 10 revolution per second या 30 revolution per minute, 30 RPM, ठीक है. सो आप देखिए, इस फिनोमेना को समझाने के लिए आप फ्रीक्वेंसी की मदद ले रहे हैं और उस फ्रीक्वेंसी को आप मेजर कर सकते हैं. तो ये जो फ्रीक्वेंसी हो गई, क्या हो गई? फिजिकल क्वांटिटी हो गई. इनर्शिया की भी जरूरत पड़ती है बहुत सारे फिनोमेना को समझाने के लिए. फॉर एग्जांपल, जैसे अगर आप जो है किसी चलती हुई बस से अगर आप उतरते हैं, बस अगर थोड़ा स्लो होती है और आप नीचे उतरेंगे तो आपको मालूम है अगर आप उतर कर रुक जाएंगे यू विल फॉल फॉरवर्ड. क्यों? बिकॉज योर लेग्स आर कमिंग टू रेस्ट बट योर बॉडी वॉन्ट्स टू कंटिन्यू द मोशन. आपकी बॉडी जो है आगे जाना चाहती है. किसके कारण? इनर्शिया ऑफ मोशन के कारण. और आप गिर जाते हैं तो एक फिनोमेना है. इस फिनोमेना को समझाने के लिए मैं इनर्शिया का यूज तो कर रहा हूं, लेकिन फिर भी इनर्शिया इज नॉट टेकन एज अ फिजिकल क्वांटिटी. इनर्शिया इज जस्ट टेकन एज अ प्रॉपर्टी. व्हाई? बिकॉज इनर्शिया कांट बी मेजर्ड. इनर्शिया का अंदाजा लगाया जा सकता है. मास ज्यादा है तो इनर्शिया ज्यादा होगी, मास कम है तो इनर्शिया कम होगी. यू कैन प्रिडिक्ट बट यू कैनॉट मेजर, राइट? सो इनर्शिया इज not a physical quantity, it is just taken as a property. So physical quantities are quantities which are required to describe a phenomena, and secondly, the physical quantities should be measurable, it can be measured, right? Physical quantities ko do category mein baanta gaya hai, theek hai, on the basis of their mathematical construct. On the basis of their mathematical construct, mathematical structure ke mutabik jo hai hum use do category mein baantte hain. What is the first category? Fundamental quantities, जिसको आप बेस भी बोलते हैं, बेस क्वांटिटीज. एंड सेकेंड कैटेगरी इज वॉट? डिराइव्ड क्वांटिटीज. सो फिजिकल क्वांटिटीज आर कैटेगराइज इन टू कैटेगरी, राइट? द फर्स्ट वन इज वॉट? फंडामेंटल और बेस क्वांटिटीज. एंड सेकेंड वन इज वॉट? डिराइव्ड क्वांटिटीज. वॉट आर फंडामेंटल क्वांटिटीज? वॉट आर फंडामेंटल क्वांटिटीज? द क्वांटिटीज विच आर इंडिपेंडेंट. They have their own entity, right? They have their own identity. वो किसी और पे डिपेंड नहीं करते हैं, ठीक है? So उन्हें हम बोलते हैं क्या? Fundamental quantities. वो independent होते हैं, किसी और quantity पे depend नहीं करते. उनका खुद का अपना वजूद होता है, okay? They are separate entities. They have their own identities. They do not depend upon what other quantities. उनको हम बोलते हैं क्या? Fundamental. जैसे length, किसी और पे depend नहीं करता. Length मतलब length. Mass, time, temperature, electric current, luminous intensity, amount of matter. ये जरूर आपने पढ़ा होगा अपने 9th standard में, इसलिए मैं जल्दी से recall कर रहा हूँ. So you better know about the fundamental quantities, the quantities which are independent quantities, which do not depend upon other quantities, right? So ये कितने होते हैं? Total 7 fundamental quantities होते हैं और 2 supplementary भी होते हैं. आप जरूर जानते हैं इन चीजों को क्योंकि आपने 9th क्लास में पढ़ा होगा. फिर से रिकॉल कर दूं, व्हाट आर द 7 फंडामेंटल क्वांटिटीज? मास, लेंथ, टाइम, टेम्परेचर, इलेक्ट्रिक करंट, ल्यूमिनस इंटेंसिटी, अमाउंट ऑफ मैटर.
right? These are the seven fundamental quantities, okay? And derived quantities, the derived quantities are those quantities which depends upon the fundamental quantities, which are derived from the fundamental quantities. So these are the quantities which depend, okay? These quantities, they depend upon what? Fundamental quantities. So mathematical structure ke mutabik, mathematical construct ke mutabik, hum physical quantities ko do jo hai category mein baant rahe hain, fundamental and what derived. और हम यहां पर याद रखें डायमेंशनल एनालिसिस में इन क्वांटिटीज के बीच के रिलेशन को देखेंगे और उसके बहुत सारे एप्लीकेशन को भी देखेंगे. सो आपके लिए मैंने इन चीजों को रिकॉल करा दिया कि व्हाट आर द फिजिकल क्वांटिटीज एंड उनमें से कौन से फंडामेंटल होते हैं और कौन से जो है डिराइव्ड होते हैं. आप ये जानते हैं, जैसे स्पीड अगर लेंगे तो वो डिराइव्ड हो गया, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, डिस्टेंस अपॉन टाइम, लेंथ अपॉन टाइम. तो लेंथ और टाइम पर डिपेंड कर रहा है स्पीड, आप समझ रहे हैं, तो ये डिराइव हो गया. वहीं अगर मास बोल रहे हैं तो वो क्या है, अपने आप में उसका खुद का अपना जो एक वजूद है, वो किसी और पर डिपेंड नहीं करता, तो मास फंडामेंटल है. तो ऐसे बहुत सारे फिजिकल क्वांटिटी को हम डिस्क्राइब कर सकते हैं कि कौन सी जो है फंडामेंटल है और कौन सी क्या है डिराइव्ड है. आप याद रखें डिराइव्ड क्वांटिटीज कैन बी सो मेनी बट फंडामेंटल क्वांटिटीज आर ओनली द सेवन क्वांटिटीज. उसके साथ साथ दो सप्लीमेंट्री क्वांटिटीज भी हैं जिनके बारे में आप अलग से जब पढ़ेंगे यूनिट्स तब हम बात करेंगे. फिलहाल तो हम चलते हैं किसमें, डायमेंशनल एनालिसिस में. और डायमेंशनल एनालिसिस में सबसे पहले वी आर गोइंग टू डिफाइन द डायमेंशन. व्हाट इज मीन बाय डायमेंशन, व्हाट आर द डायमेंशंस ऑफ अ क्वांटिटी. डायमेंशंस है क्या, क्या है ये डायमेंशंस, ठीक है. तो चलिए एक एक्टिविटी देखिए, मैं यहां पे कुछ वर्किंग कर रहा हूं, ठीक है. उस एक्टिविटी को आप समझिएगा कि व्हाट आई एम गोइंग टू वर्क आउट, ओके. सो अगर मैंने एक क्वांटिटी ले लिया फोर्स, फोर्स एक डिराइव क्वांटिटी है. अब देखिए इस फोर्स को मैं क्या लिख सकता हूं, फोर्स कैन बी रिटन एज व्हाट, मास इंटू एक्सेलरेशन. एग्री विद दिस, फोर्स इज व्हाट, मास इंटू एक्सेलरेशन. मास, what is acceleration? Acceleration is change in velocity upon time. So change in velocity upon time, okay. मैं simply velocity upon time लिख रहा हूं. फिर आगे देखें velocity, displacement upon time, velocity is what, displacement upon time. और अगर हम इसको लिखते हैं तो ऐसा लिख सकते हैं mass and displacement upon time square हो गया. And this time नीचे आ जाएगा square. And this is nothing but what, mass, हम कुछ लिख सकते हैं mass and displacement is length actually. What is displacement? Length. Length of the shortest path is displacement. It is length and time. पावर माइनस टू. सो अगर आप इस एक्टिविटी को देखेंगे तो मैंने क्या किया है, आई हैव जस्ट सिंप्लीफाइड दिस फोर्स एंड आई हैव रिटन दिस फोर्स इन टर्म्स ऑफ व्हाट, फाइनली फंडामेंटल क्वांटिटीज. हियर वी हैव सिंप्लीफाइड द क्वांटिटी फोर्स एंड वी हैव रिटन इट इन टर्म्स ऑफ द फंडामेंटल क्वांटिटीज, मास, लेंथ एंड टाइम. How? By raising them to suitable power. Mass has power 1, then length has power 1, and time has power minus 2. Right? Okay, so here the physical quantity force is written in terms of the fundamental quantities, mass, length, time, by raising them to what? Suitable powers. इनको देखिए आपने suitable power में arrange कर दिया है. These powers are called what? Dimensions. इन्हीं power को हम बोलते हैं क्या? Dimensions. ठीक है? तो क्या लिखेंगे? What are dimensions? Dimensions are dimensions of a physical quantity. Are the suitable powers to which
fundamental. Quantities must be raised fundamental quantities must be raised to represent given physical quantity. Okay, so what are the dimensions? Dimensions of a physical quantity are the suitable powers to which the fundamental quantities must be raised to represent the given physical quantity. Like here, to represent the force, we are raising mass, length and time to few suitable powers. These powers are called what? Dimensions. Be careful. Dimensions are these powers. So, when a physical quantity is written in terms of what? Fundamental quantity, by raising them to suitable powers, then these powers are called what? Dimensions. So, dimensions of a physical quantity are what? The suitable powers to which the fundamental quantities must be raised to describe the given physical quantity. And what we say? We say that force has dimension 1 in mass, 1 in length and minus 2 in time. So how will you represent the force? Force has dimension, okay? Force has dimensions 1 in mass, 1 in length and minus 2 in time. So this is the way in which you can find the dimensions. And from here, we write the dimensional formula, okay? After this, we'll write what? Dimensional formula. How? Dimensional formula is an expression. Dimensional formula is an expression. Dimensional formula. Okay. Dimensional formula. What's a dimensional formula? An expression. Where an expression for given physical quantity where fundamental quantities are written with their dimensions. जैसे हम force के लिए क्या लिखे थे? Mass का power 1 था, length to the power 1 and time to the power minus 2. And this we write symbolically as what? M1 L1 T minus 2, or simply we write what this as ML T minus 2. And sometimes we put it in the bracket. Says that we have, so here we are writing the dimensional formula for force. So you can see in this dimensional formula, the fundamental quantities are written with their dimensions. Okay, now we'll go through so many dimensional, the dimensional formula of so many quantities. हम बहुत सारी quantities के जो है dimensional formula देखेंगे. और सबसे पहले आपको, इससे पहले कि आप dimensional analysis में आगे बढ़ें, आपको सबसे पहले बहुत सारे physical quantities जो आपको मालूम है और जो कुछ नई आप सीखेंगे, इन सब के dimensional formula याद करने होंगे. You have to learn this formula, right? These formulas are very important, which are actually required in dimensional analysis when we go through some applications, right? There are at least 9 to 10 applications. 9 से 10 type के applications हैं, 9 से 10 type के concepts हैं, जिससे कि numerical बनते हैं, questions बनते हैं, right? हम उसे next lecture में देखेंगे. आज तो हम देखेंगे क्या? Dimension formula of different quantities. और आप जरूर इन सारे dimensional formulas को याद करके आइएगा कि next class, next lecture आपको बहुत easily समझ में आ जाए जब हम applications में आगे जाएंगे. So, let's begin.
to write dimensional formula of the quantities, right? चलिए हम dimensional formula लिखना शुरू करते हैं. And the first quantity will begin from it is area. What is area? Length into breadth. Length भी length L है और breadth भी length है, दोनों ही length है. तो L into L, L2 कई बार ऐसा भी लिखते हैं M0 L2 T0. So you can see here, we are writing the physical quantity in terms of what fundamental quantities by raising them to suitable powers, by raising them to the dimensions, right? फिर वैसे ही आप समझ रहे हैं वॉल्यूम के लिए क्या हो जाएगा, इज जो लेंथ इनटू ब्रेथ इनटू हाइट, विच विल बी व्हाट लेंथ इनटू लेंथ, ब्रेथ भी लेंथ ही होता है, हाइट भी एक लेंथ होता है, तो इट इज व्हाट एल क्यूब. क्लियर? आगे देखें वेलोसिटी. आपको मालूम है वेलोसिटी क्या होती है? डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. एंड व्हाट इज डिस्प्लेसमेंट? लेंथ टाइम टी. सो व्हाट विल बी इट्स डायमेंशन फॉर्मूला? एल टी माइनस वन. कई लोग ऐसा भी लिखते हैं एम जीरो एल टी माइनस वन, right? So this is the dimension formula of velocity. So you can see here that in dimension formula, actually what we are doing, we are just writing the derived quantities in terms of fundamental quantities by raising them to suitable powers, that is to dimensions. So hum kya kar rahe hain, dimension formula mein ek hi kaam kar rahe hain, we are writing the derived quantities in terms of fundamental quantities by raising them to suitable powers, which are actually known as what? Dimensions, right? Aage badhe. Okay, after that, next, density. Density क्या होता है बच्चों? Mass upon volume. What is density? Mass upon volume. Mass के लिए लिख सकते हैं m, volume के लिए भी देखा l cube. So it will be what? m l minus 3. अभी देखा था आपने. वॉल्यूम के लिए L क्यूब. तो हम एक के बाद दूसरा जो है आपस में ऐसा जोड़ते हुए बना सकते हैं आगे. नाउ आफ्टर दैट एक्सेलरेशन. आप जानते हैं चेंज इन वेलोसिटी अपॉन टाइम होता है, लेकिन चेंज इन वेलोसिटी आखिर वेलोसिटी होती है, तो वेलोसिटी अपॉन टाइम. अभी वेलोसिटी के लिए क्या लिखा था? एल टी माइनस वन. जिसके पहले एल टी माइनस वन अपॉन टी क्या मिल जाएगा आपको? एल टी माइनस टू. फिर अभी भी आपने फोर्स के लिए लिखा था एम एल टी माइनस टू, राइट? सो ये तो आप जान चुके हैं, देख चुके हैं, इसके पहले आपने सीखा था एम एल टी माइनस टू. तो ये तो कुछ बेसिक्स हैं, आगे देखते हैं कुछ और काम की क्वांटिटीज, ठीक है? चलिए आगे बात करते हैं. फोर्स के बाद एक क्वांटिटी जो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, प्रेशर. क्या होता है प्रेशर? What's pressure? Force upon area. Force upon area. Okay. For force, m l t minus 2. सबसे पहले आपने देखा. And for area, l 2. जब इसको solve करेंगे, what will get there? M l minus 1 ना. ठीक है. ऊपर जाके क्या होगा? 1 minus 2. 1 minus 2 is minus 1. T minus 2. You got the point? Right? So for pressure, what is the dimensional formula? M L minus 1. Right? T minus 2. Is it clear to you? So force upon area, we have constructed the dimensional formula of pressure. So aage badhte hain work. Work is said to be done when a body is displaced when applied by a force. Right, and we define work as what? Force into displacement
force ML T minus 2. Displacement is length, shortest length. So it will be ML 2 T minus 2. So what is the dimensional formula for work? ML 2 T minus 2. You have to learn this all formulae. The next, energy. What is energy? Capacity of doing work is energy. आपने पढ़ा होगा 9th standard में. Capacity of doing work is what? Energy. अगर आपके पास energy है, तो आप work कर सकते हैं. तो इसलिए work और energy का dimension formula same होता है. The same. The next, power. Next what? It's power. What is the power? Power is rate of work done. Rate at which the energy is consumed. Or rate of work done. आप अगर powerful हैं, तो आप बहुत ज़्यादा time, कम time में कर सकते हैं. बहुत ज़्यादा काम जो है. You can do more work, right, in a lesser time. Then you are powerful. So power is rate of work done. Work upon time. Rate at which the energy is consumed. Work upon time. Work. अभी देखा आपने वर्क का क्या निकाला था आपने, ठीक है, एम एल टू टी माइनस टू अपॉन टी विल बी व्हाट, एम एल टू और ये ऊपर जाके क्या हो जाएगा, टी माइनस थ्री. सो इट्स द डायमेंशनल फॉर्मूला फॉर व्हाट, पावर. क्लियर? तो आप देखिए किस तरीके से आप जो है कुछ पुरानी चीजें जो आप जानते थे उनके यहां पर डायमेंशन फॉर्मूला देखा. प्रेशर आप जानते थे, फोर्स अपॉन एरिया. फोर्स के लिए एम एल टी माइनस टू अपॉन एरिया एल टू. ये टू पर गया, वन माइनस टू इज माइनस वन. एम एल माइनस वन टी माइनस टू. वर्क, वर्क यू बेटर नो, वर्क इज व्हाट, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट. फॉर फोर्स डायमेंशन फॉर्मूला इज व्हाट, एम एल टी माइनस टू इनटू एल विल गिव यू व्हाट, एम एल टू टी माइनस टू. एंड फॉर द एनर्जी ऑल्सो यू विल हैव द सेम, बिकॉज एनर्जी इज नथिंग बट व्हाट, द कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क, द एबिलिटी टू डू वर्क इज व्हाट एनर्जी. सो for energy also will have the same dimension formula as that of work, ML2 T minus 2. Now here, power. What is power? The rate of work done, the rate at which the energy is consumed, like work done upon time, energy upon time. And this is what work, ML2 T minus 2 भी देखा आपने. Length and length multiply होके यहाँ पे L2 आ गया था, ठीक है? तो ML2 T minus 2. So work is ML2 T minus 2 upon time. तो टाइम ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस टू और माइनस वन माइनस थ्री, एम एल टू टी माइनस थ्री. आगे बढ़ते हैं, कुछ और नए फिजिकल क्वांटिटीज को देखते हैं, ठीक है? वैसे पूरी 11th क्लास में बहुत सारी नई नई फिजिकल क्वांटिटीज आप देखेंगे, 12th क्लास में भी कुछ नई फिजिकल क्वांटिटीज देखेंगे, लेकिन उन फिजिकल क्वांटिटीज को अभी से हम थोड़ा सा टच करेंगे. और अभी से जो है विल ट्राई टू जस्ट रिकॉग्नाइज दीज ऑल क्वांटिटीज. ओके, सो नेक्स्ट क्वांटिटी. अब हम थोड़ा सा कुछ अच्छे और फिजिकल क्वांटिटीज में जा रहे हैं, और ये क्वांटिटीज जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आपके एग्जाम के हिसाब से. यहां से देखें नेक्स्ट वन, प्लैंक्स कांस्टेंट. आपने कभी पढ़ा होगा, लाइट फ्रॉम अ सोर्स कम्स इन द फॉर्म ऑफ पैकेट्स. ओके, प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी. पैकेट के टर्म में एनर्जी आती है, और एक पैकेट की जो एनर्जी होती है, या एक एक फोटोन की जो एनर्जी होती है, ठीक है, पैकेट जो होते हैं उसके अंदर कई फोटॉन्स हो सकते हैं, राइट? तो एक फोटोन की जो एनर्जी होती है वो एनर्जी होती है इक्वल्स टू व्हाट, एच न्यू. इक्वल्स टू व्हाट, एच न्यू. यहां पे हम एच को बोलते हैं प्लैंक्स कांस्टेंट, और ये एच को लिखा जा सकता है ई बाय न्यू, ठीक है? एच इज प्लैंक्स कांस्टेंट. ओके, अब देखिए एनर्जी के लिए अभी भी आपने लिखा क्या, एम एल टू टी माइनस टू. वर्क और एनर्जी का सेम होता है डायमेंशनल फॉर्मूला, एम एल टू टी माइनस टू. और नीचे देखिए यहां पर फ्रीक्वेंसी है, ये एच जो है प्लैंक्स कांस्टेंट है, एंड न्यू इज व्हाट, फ्रीक्वेंसी. अब देखिए फ्रीक्वेंसी क्या होती है, इधर देखना है, फ्रीक्वेंसी होता है वन अपॉन टाइम पीरियड. ये तो पढ़ा होगा 9th स्टैंडर्ड में आपने, वन अपॉन टाइम पीरियड इज फ्रीक्वेंसी. तो यहां से फ्रीक्वेंसी का डायमेंशनल फॉर्मूला हो जाएगा टी माइनस वन, रख दीजिए टी माइनस वन, एंड दिस विल गिव यू व्हाट, एच इक्वल्स टू, इट विल बी एम एल टू टी माइनस वन. दिस इज द डायमेंशन फॉर्मूला फॉर व्हाट, प्लैंक्स कांस्टेंट. तो ये आपने देखा अभी क्या, डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ व्हाट, प्लैंक्स कांस्टेंट. बहुत इजी था, देखना
ठीक है, आपको ये फॉर्मूला मालूम होना चाहिए. द की इज व्हाट, यू कैन राइट द डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ एनी क्वांटिटी इफ यू नो द रिलेटेड फॉर्मूला. ये इसका की कॉन्सेप्ट है. अगर आपको एक फॉर्मूला मालूम है, रिलेटेड फॉर्मूला मालूम है, तो यू कैन वेरी इजिली राइट द डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ एनी क्वांटिटी. राइट, सो हियर वी वर नोइंग दिस फॉर्मूला ई इक्वल्स टू एच न्यू, और वहां से हमने जो है एच जो कि प्लैंक्स कांस्टेंट है उसको लिखा ई अपॉन न्यू. न्यू इज फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी इज वन अपॉन टाइम पीरियड. विल राइट द डायमेंशन फॉर्मूला एज व्हाट, टी माइनस वन फॉर द फ्रीक्वेंसी, एंड व्हेन यू पुट हियर टी माइनस वन एंड फॉर एनर्जी एम एल टू टी माइनस टू, यू गेट फाइनली यस डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ प्लैंक्स कांस्टेंट एम एल टू टी माइनस वन. इज दैट क्लियर टू यू? नाउ नेक्स्ट वन, नेक्स्ट वन इज व्हाट, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कॉन्स्टेंट. कैपिटल जी, और आप बहुत अच्छे से जानते होंगे द हेवनली बॉडीज, टू मैसिव बॉडीज दे अट्रैक्ट वन अनदर. ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट्स, द ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्ट्स बिटवीन टू मैसिव बॉडीज. तो अगर दो बॉडीज हैं M1 और M2, उनके बीच का डिस्टेंस अगर आर है, तो उनके बीच लगने वाला जो फोर्स होता है, ग्रेविटेशन फोर्स, क्या होता है? जी एम वन एम टू बाय आर स्क्वायर. ये है ग्रेविटेशन फोर्स, न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, राइट? दिस इज ग्रेविटेशनल फोर्स. तो अगर मैं यहां से देखूं तो मैं जी को क्या लिख सकता हूं, एफ आर स्क्वायर अपॉन M1 M2, Fr square upon M1 M2, okay? F is what? MLT minus 2, dimensional formula of force. R square, R is distance, distance square is L square. Distance square is what? L square, okay? Upon M1 M2, M into M. क्या होगा बच्चों फाइनली, एक एम कैंसिल होगा एंड व्हाट विल गेट देयर, एम माइनस वन एल क्यूब, एल वन एंड टू एल क्यूब टी माइनस टू. दैट इज द डायमेंशनल फॉर्मूला ऑफ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट. सिंपल जॉब फ्रॉम हियर, इफ यू आर नोइंग द डायमेंशनल, इफ यू आर नोइंग द रिलेटेड फॉर्मूला, आपको अगर रिलेटेड फॉर्मूला मालूम है, जैसे यहां पे जी का यूज हो रहा है, ये ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है. इफ यू आर यूजिंग द, यू वांट टू फाइंड द डायमेंशन फॉर्मूला दिस वन, यू शुड नो द रिलेटेड फॉर्मूला. और इस रिलेटेड फॉर्मूला से आप सीधे जी की वैल्यू रख रहे हैं, एफ आर स्क्वायर अपॉन एम वन एम टू, और आपको वहां पर वैल्यू मिल गई. राइट, आगे बढ़े. नेक्स्ट, देखिए इसके बाद और बहुत सारे जो है फिजिकल क्वांटिटीज हैं जिसको हम बहुत डिटेल में जो है देखते जा सकते हैं, और हम क्लास 11th और 12th में लगातार चीजों को हम देखते रहते हैं. लेकिन मैं यहाँ पर आपको कुछ जो है बहुत स्पेशल क्वांटिटीज और बताना चाहूंगा जो आप जानते हैं, ठीक है, थोड़ा सा नया. जैसे फॉर एग्जाम्पल पोटेंशियल, पोटेंशियल क्या पढ़ा था आपने 10th स्टैंडर्ड में, पोटेंशियल amount of work done in bringing unit charge from infinity to a point is potential at that point, electric potential. Amount of work done in bringing a unit charge. So this is, the potential is nothing but what? Work done per unit charge. Or potential difference kya tha? Amount of work done in moving the charge from one point to another point, potential difference. And from infinity to a point, potential. So potential ko hum likh sakte hain work done पर यूनिट चार्ज. अब देखिए इसका डायमेंशन फॉर्मूला कितना इंपॉर्टेंट है, जेई लेवल का एक क्वेश्चन हो सकता है, नीट लेवल का एक क्वेश्चन हो सकता है. पोटेंशियल का डायमेंशन फॉर्मूला लिखिए, यू कैन वेरी इजीली राइट. हाउ वर्क करें लिख सकते हैं आप व्हाट, एम एल टू टी माइनस टू, आप जान चुके हैं इसके पहले मैंने बताया आपको. फॉर वर्क द डायमेंशन फॉर्मूला इज व्हाट, एम एल टू टी माइनस टू एंड चार्ज आई इंटू टी या ए इंटू टी. मतलब कैसे आया आपको मालूम है, करंट जो होता है
I. Rate of flow of charge is current. What is current? Rate of flow of charge. And from here, what is charge? IT. I दीजिए T के T लिख दीजिए. कई बार I को जो है A भी लिखते हैं एम्पियर के कारण. AT भी लिखते हैं. आप IT लिख सकते हैं. AT लिख सकते हैं. तो ये तरीका हो गया करंट के लिए डायमेंशन फॉर्मूला देखना. So here, जो you can write the dimension formula work as ML2 T minus 2 and for charge it is what IT. So finally this will give you what? The dimension formula of potential as ML2 T minus 3 I or A minus 1. So you can see, you can write the dimension formula of some important specific quantities also, right? So jitne jyada aapko formulae pata honge, आप उतना ज्यादा जो है किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के लिए डायमेंशनल फॉर्मूला इजीली लिख सकते हैं. तो मैंने उस चीज को बताया जो आप ऑलरेडी जानते थे. यू आर नोइंग अबाउट द पोटेंशियल. ओके, इन द नेक्स्ट लेक्चर विल गो थ्रू सो मेनी एप्लीकेशन. एंड द वेरी फर्स्ट एप्लीकेशन वॉज वॉट टू राइट द डायमेंशन फॉर्मूला ऑफ सम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड स्पेसिफिक क्वांटिटीज. ठीक है, तो देखिए वैसे कायदे से देखा जाए तो ये जो पहली चीज है, ये जो डायमेंशन फॉर्मूला लिखना है, ये तो आगे चलता रहेगा. Whenever you get a new quantity in new topic, you can write what you will get a formula for that quantity and you can write what the dimension formula for that physical quantity. So ये बहुत ही important concept है. हम next class में इनके applications में जाएंगे. आप जरूर जो है क्या करें, you try to learn the dimension formula of so many quantities, try to learn them. Okay, we'll be using the dimension formula of many physical quantities in the applications part. Okay, so we'll meet in the next lecture.